सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप अपने मोबाइल फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को ऑन या फिर ऑफ कैसे करेंगे। ओके। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना है। फर्स्ट ऑफ ऑल सेटिंग्स ओपन करें, देन आपको साउंड्स एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना होगा। थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा होगा सिस्टम साउंड वाइब्रेशन कंट्रोल। इस पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे आप लोग दे फिफ्थ ऑप्शन आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा सैमसंग कीबोर्ड। जो हम फ़ोन यूज़ कर रहे हैं उसमें सैमसंग कीबोर्ड है। तो अगर हम इसे ऑन कर देते हैं तो कीबोर्ड में हम जो भी टाइपिंग करेंगे उसमें हमें साउंड सुनाई देगा, और अगर हम इसे बंद कर देते हैं तो हमें कोई भी साउंड सुनाई नहीं देगा। ठीक है। तो सिंपल आप वाइब्रेशन ऑन कर सकते हैं, साउंड को ऑन कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से जो भी कीबोर्ड का ऑप्शन है सिंपल आप उसे ऑन ऑफ करेंगे तो आपका साउंड बंद चालू या फिर वाइब्रेशन बंद चालू हो जाएगा। ठीक है। तो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।